ब्लैक होल का निर्माण किसी विशाल तारे के जीवन के अंत में होता है। ब्लैक होल ब्रह्मांड का एक ऐसा क्षेत्र है जहां सिर्फ और सिर्फ अंधकार होता है। यहां गुरुत्वाकर्षण इतना मजबूत होता है कि कोई भी कण या यहां तक कि विद्युत चुंबकीय विकिरण जैसे प्रकाश भी इससे बच नहीं सकता है। ब्लैक होल तमाम चीजों को अपने में समा लेता है। ब्लैक होल में से कौन सी आवाज आती है? दरअसल ब्लैक होल में से एक तूफान की आवाज आती रहती है जो नासा ने रिकॉर्ड किया है। बता दें कि पहले 2003 में भी आवाज रिकॉर्ड की गई थी और उसके बाद भी रिकॉर्ड किया गया था। ब्लैक होल की वास्तविक आवाज लगभग इसी आवाज से मिलती जुलती है। ब्लैक होल का अंत कैसे होता है? ब्लैक होल से निकलने वाली सकारात्मक ऊर्जा धीरे धीरे उसके द्रव्यमान और ऊर्जा को कम करती है। जो ब्लैक होल अंतरिक्ष में फैली नई ऊर्जा को नहीं सोखते, वह समय के साथ सिकुड़ना शुरू कर देते हैं, फिर एक समय के बाद गायब ही हो जाते हैं। ब्लैक होल धरती से कितना दूर है? धरती के सबसे नजदीक मौजूद ब्लैक होल की खोज हो चुकी है। यह मात्र 1600 प्रकाश वर्ष दूर है। यह हमारे सूरज से 10 गुना बड़ा है। दुनिया का सबसे बड़ा ब्लैक होल कौन सा है? वॉशिंगटन आकाशगंगा में एक नया स्लीपिंग जाइंट ब्लैक होल खोजा गया है। यह आकाशगंगा गैलेक्सी में खोजा गया अपनी तरह का सबसे बड़ा ब्लैक होल है। वैज्ञानिकों ने धरती से 2000 प्रकाश वर्ष से भी कम दूरी पर एक्विला तारामंडल में इस विशाल ब्लैक होल का पता लगाया है। यह हमारे सूर्य के द्रव्यमान से करीब 33 गुना ज्यादा बड़ा है। ब्लैक होल में पदार्थ का क्या होता है? एक बार ब्लैक होल के इवेंट क्षितिज के अंदर पदार्थ अपने सबसे छोटे उपपरमाण्विक घटकों में टूट जाएगा और अंततः सिंगुलैरिटी में सिकुड़ जाएगा। जैसे जैसे सिंगुलैरिटी में अधिक से अधिक पदार्थ जमा होता है, ब्लैक होल के इवेंट क्षितिज का आकार आनुपातिक रूप से बढ़ता जाता है।